होटल के अंदर ये बर्तन धोने की जो प्रॉब्लम है ये हमेशा से आती है, लोग भी नहीं मिलते। इसीलिए ये हमने कमर्शियल डिशवॉशर मशीन बनाया है। इस मशीन के अंदर आप बाउल्स, प्लेट्स या जो भी हम प्लेट्स जो भी सर्व करते हैं होटल के अंदर, वो सब कुछ वॉश कर सकते हैं। इस मशीन के अंदर आप 400 से 500 लोगों के बर्तन 1 घंटे के अंदर वॉश कर सकते हो। इतना अच्छा इसका स्पीड भी है। तो अगर जैसे भी आपको इस मशीन के बारे में ज़्यादा जानकारी अगर चाहिए होगी तो आपको ये स्क्रीन के ऊपर एक नंबर आ जाएगा, वो नंबर पे आप मैसेज या कॉल कर सकते हो, तो आपको उसके बारे में ज़्यादा जानकारी मिल जाएगी। और देखिए ना कितने अच्छे से ये प्लेट्स, बाउल्स, जो भी आपकी प्लास्टिक की बाउल्स है, स्टील की बाउल्स है, मेलामाइन के भी बाउल्स है, सब कुछ अच्छी तरीके से वॉश करके दे रहा है। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप मैसेज करिए, जो नंबर दिया है स्क्रीन पे उसके ऊपर, या कॉल भी आप कर सकते हो।